ਸੋ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਾਂਪਲਾ ਜੀ ਰਿਕਵੈਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਅਰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰੀਏ। ਸਾਥੀਓ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਕੱਲ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ 70ਵੇਂ ਵਰੇ ਪੂਰੇ ਹੋਏ 71ਵੀਂ ਵਰੇ ਗੰਢ ਅਸੀਂ ਮਨਾਈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵਧਾਈ ਜਨਮ ਅਸ਼ਟਮੀ ਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ 5 ਮਹੀਨੇ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫੇਲਰ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਹਰ ਮਹੀਨੇ 'ਤੇ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਕਾਮੀਆਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਉਜਾਗਰ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਅੱਜ 5 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਣ 'ਤੇ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਕਿ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 180 ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆਵਾਂ ਹੋਈਆਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਅਗਰ ਦੋਸ਼ ਲਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਆ ਔਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਔਰ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਆਪਣੇ ਕਰਜ਼ਾ ਪੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਲਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਹਨੇ ਕਰਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮੁੜ ਪਾਇਆ ਔਰ ਉਹ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ NPA ਹੋ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਅੰਕੜੇ ਦੇਖੋ ਤਾਂ 6.5 ਲਗਭਗ 6.48 ਜਿਹੜਾ NPA ਦਾ ਰੇਟ ਸੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ਾ ਨਾ ਮੋੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਭਾਵ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ 94% ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਰਜ਼ਾ ਮੋੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਪੰਜਾਬ। ਔਰ ਜਦਕਿ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੂਸਰੇ ਖੇਤਰ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੈ ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅਣਖ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਕਰਜ਼ਾ ਮੋੜਦਾ ਸੀ ਨਵਾਂ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਪਰ ਇਹ 1992 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਦੋਂ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਲਾਰੇ ਲੱਗੇ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਰਜ਼ਾ ਨਾ ਮੋੜਨ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਮਾੜੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਦੋਂ ਆਏ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਕੀ ਸਕੀਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰਨ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਕਿਸਾਨੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਖੇਤਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਚ 1-2 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਡਿਸੀਜਨ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਫਸਲ ਅਗਲੇ ਨੇ ਕੱਟ ਕੇ ਮੰਡੀ ਸਿੱਟਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪੁਰਾਣਾ ਕਰਜ਼ਾ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਨਵੇਂ ਸਿਰਿਓਂ ਕਰਜ਼ਾ ਲੈਣਾ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਰੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕਰਜ਼ਾ ਮੋੜ ਨਹੀਂ ਪਏ, ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸ਼ਤ ਮੋੜ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਅੰਨਦਾਤਾ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਗਿਣਦੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆਵਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋ ਲਗਾ ਕੇ ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਡਿਫਾਲਟਰ ਹੋ ਗਏ, ਇਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਾਕਾਮੀ ਰਹੀ। ਥੱਲੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰਨਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬੈਂਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਕੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੈਅ ਹੁੰਦਾ। ਪਰ ਬੈਂਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਐਸੀਆਂ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਘਟੀਆ ਮਜ਼ਾਕ ਕੋਝਾ ਮਜ਼ਾਕ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਔਰ ਈਵਨ ਦੈਨ ਜਿਹੜਾ ਤਹਿਸੀਲ ਅਜਨਾਲਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤਿਹੜਾ ਕਲਾਂ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਸੂਸਾਈਡ ਨੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਾਅਦਾ ਖਿਲਾਫੀ ਔਰ ਕਰਜ਼ਾ ਨਾ ਮੋੜਨ ਦੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਜਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਸੀ ਉਹ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਔਰ ਅੱਜ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਡਿਫਾਲਟਰ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਭਵਿੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਅੰਧੇਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਮੰਚ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਅਣਖੀਆਂ ਦੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮਿਹਨਤਕਸ਼ਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ। ਚਾਹੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਨੂੰ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਕੀਤਾ, ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਨਾਲ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਸਮਾਧਾਨ ਸਮੱਸਿਆ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਦੇ ਲਈ, ਪਰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ
उन्हां दी जिथे उन्हां दी जिम्मेवारी सी उस नूं निभाण दे विच पूरी तरह नाकाम रही है। दूसरा किसानां नूं जिहड़ा मुआवजा देना सी इन्हां दे मैनीफेस्टो जिहड़ा लिखिया सी कि असीं 10 लाख रुपए दा कर हले 5 महीनों दे विच एक भी किसान तुहानूं किते नहीं मिलदा जिन्हां नूं इन्हां ने मुआवजे दे नां दे उत्ते कोई पैसे दित्ते होण। असीं तां लभदे फिरदे हां कि जिहड़ा इन्हां दे विच 10 लाख का मुआवजा देना सी वो किहड़ा किसान हले तक सानू कोई ऐसा नहीं मिलिया। भाव पंजाब सरकार ने अपनी जिम्मेवारी जिहड़ी निभाउणी चाहीदी सी वो किते नहीं निभाई, जिहड़ा वादा कीता सी वो किते निभाया नहीं, ना करजे माफ़ कीते आ, ना ही उन्हां लई कोई होर योजना लियांदी है, ते ना ही जिहड़ी उन्हां ने मुआवजे की घोषणा 10 लाख रुपए की कीती सी वो भी नहीं कीती। और जिहड़ा 20,000 रुपया पर एकड़ दे उत्ते असीं फसल तबाह दे उत्ते मुआवजे की गल की सी उहदे च भी नहीं। असीं ये कह सकते हैं कि किसानों के नाल बहुत वड्डा धोखा ये पंजाब दे नाल जिहड़ा ये मौजूदा सरकार ने किया। तीसरा इन्होंने एक अनाउंस किया कि असी हर व्यक्ति नू स्मार्टफोन देंगे और एक भी नौजवान नू हले तक किते भी स्मार्टफोन ना दी चीज़ किते नहीं मिली। सिर्फ लोगों ने लुभावनियां गल्लां कीतियां किते स्मार्टफोन दी किसे नू नज़र नहीं आ रहा। और मैं ते असी तो जिहड़े सारे वर्करां नू कह रहे हैं कि कोई एक व्यक्ति ऐसा दिखा लो जे कोई मिलिया तो असी घट्टो घट उन्हूं सन्मानित ही कर दईए तुहाडे सामने जिन्हों इस तरह का कदे हो गया हो। भाव मेरा कहण का मतलब इत्थे भी आण के नौजवानों नाल भी जिहड़े स्टूडेंट्स नाल भी इत्थे कोजा मजाक होया। तीसरा जिहड़ा कोजा मजाक नौजवानों दे नाल होया कि उन्हां नूं कहा सी असीं हर घर दे विच व्यक्ति नूं नौकरी देंगे, 5-7 महीनों दे विच नौकरी देना तो बहुत दूर की गल। नौकरी देण दे लई एक फाइल वर्क शुरू हुंदा, किते ना किते असीं फाइल वर्क करदे हां कि किस तरीके नाल कोई ना कोई पॉलिसी बनाउणे हुंदे आ, वो पॉलिसी बनने नूं भी हले बहुत टाइम लगता, पर किते फाइल दे उत्ते किसी व्यक्ति नूं नौकरी देनी है ऐसा किते भी हले तक फाइल काम भी नहीं शुरू होया। ये भी असी कह सकते हैं कि पंजाब दे नौजवानां ना पंजाब दी जनता ना वो माँ बापां दे नाल भी धोखा दिखाया जिहड़े इस आस नाल वोट दित्ती सी कि आएगी सरकार तो मेरे मुंडे नूं नौकरी मिल जानी है, उन्हां नाल भी धोखा आया और माँ बाप नाल भी उन्होंने जिहड़े जिथे नौजवानों नाल धोखा उत्थे माँ बाप नाल भी धोखा होया। तीसरा जिहड़ा असीं कह रहे सी कि दलित घर मिल जाणगे, घर मिल जाणे, दलित परिवारां दे लोक अज भी सड़कां ते तुरे फिरदे ने, देख दस रहे ने सानूं कह रहे, और कोई भी एक ऐसा दलित परिवार जिहड़ा तुहानूं किसे नूं किते नज़र आउंदा होवे कि किसे नूं भी मकान या प्लाट दी इन्हां ने कोई पंजाब सरकार वल्लों पहल कीती, सो सानूं किसे पास्यों भी ऐसी जिहड़े भी वादे कीते सी कोई भी एक वादा किसी फाइल वर्क ते भी शुरू होया वे, अगर शुरू हो जाए तो असीं मान लांगे कि अज शुरू होया महीने नूं, 2 महीने नूं, 3 महीने नूं, किते ना किते दा शायद कुछ हो जाए, पर जिहदा काम ही नहीं शुरू होया ते उहदा कदों होएगा ये तो कहना बहुत दूर की गल है। जिस तरह ये किसानों के कर्जे माफ़ की गल है, कभी कमीशन बढ़ाता फिर वो रिपोर्ट देगा, फिर बैंकां नैशनलाइज्ड बैंक आनगियां, फिर कोऑपरेटिव बैंक आनगियां, फिर इन्नी लिमिट का करता, पर जिन्हां दा कीता उन्हां दा भी कख नहीं है। ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕਈ ਆਈਵਾਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕੀਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੈ। ਤੀਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਨਸ਼ੇ ਅਸੀਂ 4 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਅੱਜ 5 ਮਹੀਨੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਧੀਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਧੀਮਾਨ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ MLA ਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰਾਂ 'ਤੇ ਚੱਲਦਾ। और ये तो तुसी अंदाज़ा ला सकते हो कि जिहड़ा 4 हफ्तों की गल कर रहे सी अज वो 5 महीने बाद भी असी कह सकते 4 महीने खत्म होने ते ही उन्हां दे विधायक ने इल्जाम लगाया और उन्हूं भी 15 दिन तो उत्ते बाद 20-25 दिन हो गए, उहदे ते किसी ने कोई सुनवाई नहीं की,
इहदा मतलब है कि जे किते ने सरकार ने उस अपने MLA दा नोटिस नहीं लिया तो इहदा सीधा सीधा मतलब है कि सरकार दी इहदे च किते ना किते शमूलियत है तां कि इहदे नाल उस सीधे तौर पर कोई एक्शन नहीं लै रही। और उन्होंने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति गैंगवार जिहड़ा जिहड़ा सिखरां ते है उन्होंने जिहड़ा इहदे ते अपना कीता है। सो जदों एक उन्हां दी पार्टी दा कोई आम वर्कर कह दे तां गल वक्खरी है, जे उन्हां दे पार्टी दा MLA कहिंदा है तां इहदा मतलब है कि समस्या गंभीर है और जिहनूं पंजाब सरकार हाले भी किसी भी तरीके नाल कोई गंभीरता नाल नहीं लै रही। ट्रक अपने ट्रक यूनियन की गल है, जिस तरह उन्होंने कब्जे किए, उन्होंने खोण की कोशिश की, जिदा साढ़े हुशियारपुर का चंडीगढ़ के जिदा मर्डर होया तुम देखे गवाह है, वो भी एक ट्रक यूनियन का प्रधान भी सी और जोड़ा झगड़ा भी इस तरह और बहुत सारे जड़े तुम देखिए कि पूरे पंजाब ट्रक यूनियन उत्ते कब्जे करने की गल। ईवन दैन जोड़ा ट्रक ऑपरेटर अमरीक सिंह ने आत्महत्या भी की, इन्हों तो दुखी हो गए जी तुम सारे, वो पोस्टिव और 52 साल का व्यक्ति है, उन्हें जानी अपने आत्महत्या इन्हों तो दुखी होकर ताकि उन्होंने तंग इन्ना कर रहा थी ऐसा किया। सो ये म्युनिसिपैलिटियां उत्ते जिस तरह कब्जे करने, उन्होंने परचे कराने गैर कानूनी तरीके, हर हरफा जानी अपना अख्तियार करके वर्करां नूं, साडे वर्करां नूं, अकाली भाजपा के वर्करां नूं उन्होंने डिमोरलाइज करना, उन्होंने परेशान करना और इतों तक कि साडे होर भी वर्करां नूं धमकियां भी आ रही कि नहीं है तो असी तुहाडे दे जिहड़े परचे जिहड़े भावें 10-10 साल होए होणगे खत्म होया नूं भी वह असी लाइव करन लगे ने, तो ऐ करो, ऐसियां धमकियां भी सिद्धियां आ रही। मैं तुहानूं दस देंगा, लोट पैन ते दस देंगा है कि ईवन दैन मेरी गल जिहड़ा कपूरथला का वाइस प्रेजिडेंट चीता जी जिहड़ा सीगा उहदे ते परचा कीता, उहनूं गिरफ्तार कीता। और एक होर भी तुहानूं उहदे लई मैं क्योंकि तुसीं छेड़ दित्ता थोड़ा जिहा, मैनूं एक्सप्लेन करना पएगा और हुण उहनूं एक्सप्लेन करना पएगा तुसीं क्योंकि ना भी लिया। कपूरथले का वाइस प्रेजिडेंट तुसीं इन्ना जाणदे हो कि कोई भी काम कराउणा प्रधान ने अपरूवल करनी हुंदी है, वाइस प्रेजिडेंट ने अपरूवल भी नहीं जाती, जे जाएगी तो फाइनल अपरूवल जी प्रधान को होनी होंगी है और इंप्लीमेंट करना, क्योंकि जिहड़ा भी कोई हाउस च तय हुंदा उहदी अपरूवल हाउस दिंदा है, उन्होंने अगे फाइल तोरदा है, प्रधान तोरदा है, पर काम नूं इंप्लीमेंट करना वह ईओ का काम हुंदा। और उत्थे कपूरथला तो यह होया कि उन्हें गलत काम तरीके जिहड़ा जिहड़ा काम करा लिया, जबकि काम कराउण दा काम जिहड़ा आ ओ ईओ दा हुंदा और वाइस प्रेजिडेंट दा उहदे च कोई लेना देना ही नहीं हुंदा, उहदे ते परचा कीते। इह इक इंगजाम्पल दित्ती, मैं बहुत सारे नां दे दिया क्योंकि जे ना देंगा तुसीं उहनूं सवेर नूं अद्धे उहनां चों गिरफ्तार भी हो जाणे। इस करके सानूं अपने वर्कर नूं साडे जिहड़ा बचाउणा भी साडी ड्यूटी है, तां कि शर्मा जी मेरे ख्याल अगला सवाल इदां दा नहीं करनगे। सो जिथे तक रह गया रेता दा मसला, रेता जिहड़ी साडे वेले बड़ा रौला पाया सी ना कि असीं रेता दे कर देंगे, कि रेता दा एडा बड़ा कपड़ा होया और अज जिहड़ी रेत बजरी जिहड़ी साडे रेत दी ट्राली सी वह 1200 दी जां 1800 दी सी, अज वो 4000 रुपए तो वध 48 तो 5000 तक जिहड़ी वह विकनी शुरू हुई है, ये तुसीं देख रहे हो। और साडे सरकार दे जिहड़े मंत्री है वह इहदे च मुलव्वस ने, जिथे तुसीं देखिया बहुत वड्डा स्कैंडल है और उहदी रिपोर्ट भी हले तक जनतक नहीं कीती, रिपोर्ट आ गई जनतक नहीं कीती और जनतक करके मिलना भी कुछ नहीं क्योंकि तुहानूं भी पता सानूं भी पता उहदे च होणा कख नहीं, वो अंदर खाते आई वाश कीती है, वो अंदर खाते मिल गया। पर मंत्री जी जिहड़े सिंचाई मंत्री है जिन्हां दा काम किसानां दे लई सिंचाई दे लई काम करना है, अज बरसातां दे दिनां दे विच इस करके इरीगेशन सिस्टम नूं पहलां तों अलर्ट हो के काम करना पैंदा है। पर जिहड़े जिथे तुसीं देखदे हो अज किते खाला उधर टुट गया, किते उधर बाढ़ दी पोजिशन आ गई, जबकि पंजाब च इन्ना मीह नहीं पिया कि खाले टुट जाण उपर हो जाण, पर क्योंकि उन्हां दी सफाई जिहड़ी टाइमली करनी हुंदी है, खालां दी नहरां दी खड्डां दी जो भी हुंदी है वह टाइमली करनी हुंदी है, उधर ध्यान ही नहीं दिता गया क्योंकि उहदे चों मिलना खड्डां दे विचों इनवॉल्व रहे
खड्डा जिथे ध्यान नहीं दिया अपने रेत माइन माइनिंग दे विच मुलव्वस रहे और अपने आप नूं क्लीन चिट अपने बटे यानी बाकी इन्हां नूं बचाउण दे चक्कर च समय ज़्यादा खराब करता जिस चीज़ की उन्होंने जिम्मेवारी दी सी इरीगेशन सिस्टम नूं देखण दी उहदे वल ध्यान ही नहीं किया और हुण जदों कि बरसातां खत्म होण ते आ गईआं ते हुण उहदीआं सफाई जिहड़ा काम शुरू करता यानी इस वेले जिहड़ा असीं इह वी कह दईए कि गैर जिम्मेवाराना जिहड़े मंत्री है पंजाब सरकार दे विच इक वी व्यक्ति ऐसा नहीं हैगा जिहड़ा जिम्मेवार जिहनूं असीं कह दईए कि इह व्यक्ति बहुत संजीदा बहुत जिम्मेवारी नाल काम कर रहा सारी दी सारी कैबिनेट आपो तापी दे विच पई है और जो भी खिचा तूनी दे विच लगे जिहनूं जो मिल रहा उधरले पासे ध्यान दे रहा पब्लिक दे हित दे विच कोई काम नहीं कर रहा। यह अज तक का मोटे मोटे रूप दे विच पंज महीनियां दा एक रिपोर्ट कार्ड जिहड़ा असीं कह सकते हैं। मसले होर भी बड़े चाहे किसानां दे होर मसले होण चाहे एसीआं दे होण स्टूडेंट्स दे होण महिलावां दे होण सारिआं दे जिहड़ी आ अज आटा दाल स्कीम जिहड़ी साडी सी अज किते सानूं नज़र नहीं आउंदी इस वेले जिहड़ी महसूस हो रहा किते किसी भी गरीब जिहड़ा तड़फ रहा उहनूं उह सहूलत नहीं मिल रही। सबज बाग बहुत बड़े बड़े दिखाए सी हकीकत तों बहुत परे आ और यह जिहड़ा पंज महीने दा उहनां दा रिपोर्ट कार्ड असीं कह सकते हैं कि पंजां महीनियां दे विच असीं इह घट्टो घट्ट पंज सत्त साल हले पंजां महीनियां च होर पिछे लै गया पंजाब नूं जिथे पंजाब ने अगे जाना सी अज जिथे साडी सरकार वेले ये अगे कदम वधा रहा सी अज ये कदम पिछे नूं जा रहे ने हर खेत्र दे विच। सो असीं इह कहांगे कि इह पंजां महीनियां दे विच सरकार पूरी तरह हर खेत्र दे विच फेलियर रही। इस तो इलावा विषय तो होर पांच महीनों की फेलअर के उत्ते ही वो रखा है पहले निबड़ गया हो गया ये सैटिस्फाइड चलो मैं पास आज की मीटिंग जी साड़ी कोर कमेटी की मीटिंग साड़ी सीनियर लीडरशिप और अकाली दल दे नाल सीगी सुखबीर बादल जी दे नाल सी और वह लोक सभा गुरदासपुर नूं लैके मीटिंग सी साडा तां कि जॉइंटली असीं लड़नी है अगलियां मीटिंगां कर कीतियां जाण और ये बैठ के तय होया कि असीं हरेक विधानसभा ते उहनां दे अकाली और बीजेपी दे लोग आपस विच मिल के अगे साडी सीनियर लीडरशिप भी एक विधानसभा दे तौर ते जाएगी। मेरा ख्याल लिस्ट प्रोवाइड करवा देना कि साढ़े इधरों किहड़े किहड़े जाणगे कि अनाउंस किए वैसे मेरे नाल विधानसभा क्योंकि साड़ी जिन्नी है कोर कमेटी सारे सीनियर लीडरशिप एक एक विधानसभा के उत्ते लगे है उहदी लीडरशिप डिटेल पहलां तुहानूं देती है और उत्थे दी मौजूदा लीडरशिप के नाल भी और अकाली दल की सीनियर लीडरशिप भी जिहड़ी है वह बैठ के जिथे भी कोई माड़ा मोटा डिस्प्यूट होगा उहनूं भी ठीक करांगे और अगे मिल के और ये चुनाव असीं चुनौती के रूप के लै के ये हर हालत च जितना है और क्योंकि पंजाब दे नाल जिथे लोगों के नाल इन्ना धक्का होया धोखा होया उन्होंने गुमराह करके उन्होंने असी कह सकते हैं कि ना समझ समझ के उन्होंने नाल धोखा करके ये सरकार विच आई है ये लोगों नूं जिथे असी दसांगे उत्थे साडियां आपणियां पुरानी जिहड़ी साडी विकास की लहर जिहड़ी सी चला रहे सी लगातार उन्हां दे बारे भी दसांगे और मोदी जी दा जिहड़ा केंद्र दे विच जिहदे तों मेरा ख्याल है इस वेले दुनिया का कोई व्यक्ति ऐसा नहीं होना जिहड़ा इंप्रैस ना होवे उन्हां दीआं कारगुजारियां नूं भी असीं जाके दसांगे कि एक पासे साडा पलड़े दे विच ऐ साडियां कारगुजारियां पिछली सरकार दीआं भी आने और केंद्र च भी आने और उन्हां दीआं जिहड़ियां नाकामियां नलायकियां उन्हां नूं भी दसांगे और असीं एकजुट हो के इहदे च विशेष तौर ते एकजुट हो के एक सार एक आवाज़ दे नाल असीं इह चुनाव लड़ांगे और हर हालत जित्तांगे इस तरह की असी रणनीति बना के अगे चलेंगे। अज की यह मीटिंग का एक एजेंडा यह भी उसनों लैके भी जिथे भी कितने किसी के भी कन्फ्यूजन होगी उन्होंने क्लीयर करने के लिए भी असी कह दिता और ऐसी कोई किसी की तरह की भी किसी तरह की कितने भी कोई कन्फ्यूजन नहीं है और जो किसी के मन से उन्होंने असं क्लीयर कर देंगे। सो अगे तो स्मूथली जी है ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਤੁਸੀਂ ਬਤੌਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ
जिदन अनाउंस होना जिदन तैं कि जिदन पार्लीमेंट साडे केंद्रीय पार्लीमेंट्री बोर्ड ने अनाउंस करना है, सब तो पहला फोन मैं पंजाब चंडीगढ़ की प्रेस क्लब दे विच करके सारे नूं दसांगा। जिहड़ी सिफारिश होएगी वह मैं जिहड़ी है उत्थे असी सिफारिश एक नहीं है, असी ग्राउंड रियलिटी की है, ग्राउंड दे विचों साडे मूहरे की आया वो असी उत्थे जाके दसांगे। उही मैं कह रहा वो हले दसण वाली नहीं है, तुहाडे दसण वाली नहीं, जिद्दण वो दसण वाली होई तुहानू सब तो पहला चंडीगढ़ प्रेस क्लब नूं इस इनफॉर्म करता जाएगा। आपको मेरे को नहीं होता, पार्टी का आदेश होता है, जैसे पार्टी ने कहा कि आओ, मैं कह रहा था कि मुझे कहा कि आप प्रधान भी हो तो मंत्री भी हो, तो मैं पार्टी के आदेश में लगा हूँ, ऐसा हमारी किसी की व्यक्तिगत कोई इच्छा नहीं होती। जानकारी उन्होंने होनी चाहिए और बड़े जड़े दुख ना कहना चाह रहे, जो चार वारी का मंत्री जरा एम पी रहा हो, वाइफ मंत्री रही हो और वो व्यक्ति प्रोटोकॉल नूं कुछ समझे ना, एक मंदभागी है। पहला भी वो सरकारी मीटिंगां दे विच भी उन्होंने आपस उन्होंने प्रोटोकॉल तोड़ के बैठना, ये भी तुसी देखिया, और ये समझ होनी चाहिए है। और मैं कहांगा कि भी घट्टो घट बाकी तो तुहानू कोई चिंता नहीं है, तुसी पंजाब की जनता की चिंता नहीं है तो ना ही चल सकता, पर देश के तिरंगे दे नाल ऐसा खिलवा नहीं करना चाहिए, उत्थे प्रोटोकॉल जरूर फॉलो करना। कल श्रीनगर च लाल चौक से 15 अगस्त के मौके पर एक लेडी ने उत्थे भारत माता के नारे लगाए थे, अज उन्होंने अरेस्ट कर लिया गया, खन्ना जी भी तो जम्मू कश्मीर। देखिए इदा है कि भी मैं इस बारे पूरी हले जानकारी नहीं है, मैं लेके फिर मैं तुम्हें अपना दर्शन दे दें। मैं अपील करती पहले तुहाडे को, नहीं नहीं मैं तुहाडे को पहला अपील की, तुसीं ध्यान नहीं कीता, तुहाडे माध्यम दे ना पूरे पंजाब दे किसानां नूं अपील की, तुहाडी गल नूं तुसीं मगरों कह रहे हो, मैं तो पहला अपील की है कि पंजाब दे लोगों नूं, मेरी सारयां नूं अपील, कल्ले किसानां नूं नहीं सारयां नूं अपील है कि पंजाब दा व्यक्ति जिहड़ा कल्ला अणखी नहीं है, मेहनती भी है और उन्हें दूसरयां दे सहारा बनने की कोशिश की है। सो पंजाबियों की पहचान जिहड़ी है कि असी अपना आप तो स्वार्थ स्वार्थ दूसरे का सहारा भी बनते हैं, तो जदों ये साडे च भावना आउंदी है तो ये किते भी खुदकुशी ना की चीज़ जिहड़ी है वह बड़ी नकारात्मक ठीक नहीं है, वह साडे पंजाबी कल्चर के नाल ही सुसाइटी जिहड़ा ढुकदा शब्द नहीं है, असी दूसरे नूं सहारा देण वाले बने हैं तो वह साडी पहचान बनी रहे। ठीक है, चलिए थैंक यू जी, सरकार ने करना।